फाइनली आज वो दिन आ ही गया जिसका मुझे काफी टाइम से इंतजार था। जैसा कि मैंने लास्ट व्लॉग में बताया था, कल मैं जा रहा हूँ एक ब्रांड न्यू कार लेने। तो फाइनली मैं नेक्सा के शोरूम आ जाता हूँ और वहाँ देखता हूँ हमारी कार को कवर अप करके रखा गया है। तभी मेरा भाई कहता है आओ इसको नंगी करते हैं, और आगे क्या होता है आप लोग खुद ही देखें। और तभी मेरे भाई को एक सूट वाली भाभी बड़ी सी चाबी पकड़ा देती है। बड़ा हरामी हो बेटा। अब आप लोग सोच रहे होंगे ये कार हमें कितने की पड़ी, तो मैं बता दूं ये कार हमें पूरे 10,40,000 रुपए की पड़ी। उसके बाद हम पहुंच जाते हैं अलग से एसेसरीज लगवाने। उसके बाद हम निकल लेते हैं अपने घर की तरफ। चलो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।